नमस्कार दोस्तों, शीतल की रसोई से में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की टिप बहुत अच्छी है और बहुत इफेक्टिव है। अगर आप कुछ मंथ तक कंटिन्यू इसे लेंगे तो आपका वजन बहुत स्पीड में बढ़ेगा। अगर आप बहुत दुबले पतले हैं, आप कुछ भी खाते हैं, आपके शरीर को नहीं लगता, कुछ भी आप कर रहे हैं, बहुत सारा आपने डाइट भी लिया है लेकिन आपका वजन नहीं बढ़ रहा, तो एक बार मेरी ये टिप भी अपना के देखिए। अगर आपका छोटा बच्चा है और वो काफी पतला दुबला है और उसको खाना नहीं लगता है, तो ये एक बार अपनाइएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आए। दोस्तों, जो चीज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ वो आपका वेट को तो बढ़ाएगा ही, और उसके साथ साथ क्या क्या बेनिफिट देगा मैं आपको ये बताती हूँ। अगर बहुत पतले दुबले हैं तो ये आपका वजन को बढ़ाएगा, आपके बालों को बहुत अच्छा करेगा, आपकी इम्यूनिटी पावर को बहुत अच्छा करेगा, और सबसे पहली बात, आपके बालों का जो ग्रोथ है उसको स्पीड में बढ़ाएगा। अगर आपके बाल बहुत झड़ते हैं, आपके बालों में गंजापन आ जाता है, तो ये उसको भी कंट्रोल करेगा। बहुत इफेक्टिव है। बस कंटिन्यू कुछ मंथ तक आप लीजिए, रिजल्ट आप मुझे खुद बताएंगे। और एक बात मैं आपको बताऊं कि अगर आपके बच्चे को बार बार सर्दी लगती है, या कोई भी घर में बड़ा है और उनको बार बार सर्दी लगती है, उनको साइनक्स की प्रॉब्लम भी है, तो ये उसको भी कंट्रोल करेगा। तो बहुत इफेक्टिव है। और आपने अगर मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया है तो मैंने अपना डिटेल नीचे मेंशन कर दिया है, तो प्लीज जल्दी से मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। चलिए दोस्तों, शीतल की रसोई से में हम चलते हैं, और प्लीज ये वीडियो पूरा एंड तक जरूर देखिए क्योंकि ये बहुत इफेक्टिव है। आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और गैस पे रख देंगे। अब नेक्स्ट उसमें हम डालेंगे 1 ग्लास दूध। ये दूध हमने उतना लिया है, इसमें हमें 1 कटोरी से 2 कटोरी तैयार करना। दूध को हमने लो फ्लेम पे रख दिया है, इसको अब हम थोड़ी देर अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। दोस्तों, दूसरे साइड पे हमने एक कढ़ाई लिया है। अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच देसी घी। देसी घी हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है। हमारे गांव में सिर्फ और सिर्फ लोग देसी घी का ही इस्तेमाल करते हैं। हमारा घी अच्छे से गर्म हो गया है। नेक्स्ट उसमें हम डालेंगे बेसन, वो हम डालेंगे 3 चम्मच। और इसे अब हम लो फ्लेम में अच्छे से पकाएंगे। हमें गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे रखना है और एकदम धीरे धीरे अच्छे से पका के लेना है। अगर हम गैस को हाई कर देंगे तो ये ऊपर से पक जाएगा, लेकिन अंदर से ये पूरी तरह से कच्चा रह जाएगा। इधर दूध पक रहा है, इसके ऊपर जो मलाई आ रही है उसे हमें हल्का हल्का साइड कर देना है। दरदरी कूटी हुई इलायची मिलाएंगे। दूध अच्छे से खौल चुका है। अब उसमें हम मिलाएंगे 2 चम्मच शक्कर। शक्कर आप चाहे जितना ले सकते हैं, जितना आप टेस्ट, अगर मीठा आपको ज्यादा पसंद है तो आप मीठा ज्यादा ले सकते हैं। मैं इसमें 2 चम्मच मिला रही हूँ। हमारा बेसन अच्छे से भून चुका है। आप देख सकते हैं ये हल्का गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। इसकी खुशबू कितनी अच्छी आ रही है, सौंधी सौंधी खुशबू है। आपके घर में अगर छोटे बच्चे हैं तो ये बहुत मजा ले लेके खाने वाले हैं। ये मैं आप लोगों को 100% बता रही हूँ। जो दूध हमने पकाया था, अब उस बेसन में हम इसे मिक्स कर देंगे और फटाफट थोड़ी देर चलाएंगे। 1 मिनट पका के लेंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज है दोस्तों, वो है साबूदाना। ये मैं बारीक दाना वाला साबूदाना ले रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को बारीक साबूदाना पसंद है। अगर आपके पास बारीक वाला नहीं है, मोटे दाने वाला है, तो आप वो भी ले सकते हैं। इसको मैंने कम से कम 1 से 1.5 घंटे तक भिंगा के रखा है, तो आपको भी अच्छे से धो के भिंगा के छोड़ देना है।
अब हम इसमें साबूदाना मिक्स करेंगे। ये हमने आधा कटोरी भिंगाया था और ये बढ़ के 1 कटोरी हो गया है। अब इसमें हम इसे पूरा मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें अच्छे से इसको मिक्स करने के लिए छोड़ देंगे। इसे अब हम 10 से 15 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट तक हम इसे दम में रख देते हैं। A few moments later. दोस्तों, हमारा प्रोटीन डिश तैयार हो गया है। आइए अब हम इसे प्लेटिंग करते हैं। ये खाने में भी जायकेदार है और ये हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। अगर डेली एक टाइम, आप किसी भी टाइम पे एक टाइम इसे खाते हैं तो आपके बॉडी में कभी भी सर्दी नहीं लगेगी और आपके बाल झड़ने पूरी तरह से रुक जाएंगे और आपका वजन भी बहुत स्पीड में बढ़ने लगेगा। ये मैं 2 जगह इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि मेरी ताशिका को किशमिश बहुत पसंद है, वो काजू नहीं खाती, और मेरे काविश को काजू बहुत पसंद है, वो किशमिश नहीं खाता। तो दोनों को अलग अलग तरीके से सर्व करके दे रही हूँ। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और जितना हो सके शेयर करें क्योंकि इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर ले और बेल आइकन को जरूर दबाएं, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मेरे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे, क्योंकि आप लोगों का ही मोटिवेशन मेरे लिए रब का प्रसाद है। और प्लीज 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 इंस्टाग्राम पे भी मुझे जल्दी से फॉलो कीजिए कि मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूं। थैंक यू दोस्तों।